हाय गाइस, वेलकम टू इलेक्ट्रॉनिक्स एंड क्राफ्ट विद वैभव यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम माइक्रो यूएसबी चार्जिंग सॉकेट बनाएंगे। इसके लिए हमें एक माइक्रो सॉकेट की ज़रूरत पड़ेगी और 2 वायर्स और एक वॉशर और एक पेन। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो माइक्रो सॉकेट के लेफ़्ट साइड वाली लेग पॉजिटिव है और राइट साइड वाली लेग नेगेटिव है। तो चलिए इसमें वायरिंग कर लेते हैं। देखिए हमने वायर्स को जोड़ दिया है। अब हम एक पेन लेंगे, इसका छोटा सा टुकड़ा काट लेंगे, कटर से कट जाएगा आराम से। अब यहाँ पे हम टेप लगा देंगे ताकि ग्लो स्टिक इस पे चिपके ना टेबल पे। अब इसको काट देंगे। वॉशर रखेंगे और इसके बाद जो हमने वायर्स कनेक्ट किए थे चार्जिंग सॉकेट पे वो प्लेस करके ग्लू गन से ग्लू लगा देंगे इधर। और इसके बाद हम जो हमने पेन का टुकड़ा काटा था वो इसके ऊपर डालेंगे और इसके अंदर भी ग्लू भर देंगे। अब हम ग्लू को 1 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ देंगे। 1 मिनट बाद अब इसे यहाँ से उतारेंगे। ये देखिए हमारा चार्जिंग सॉकेट तैयार है। अब मैं इसे टेस्ट करके दिखाऊंगा। अब इसकी सॉकेट में चार्जिंग पिन लगा देंगे। ये देखिए चार्जिंग पिन हमने लगा दी है। अब हम मल्टीमीटर से इसे चेक करके दिखाएंगे। मल्टीमीटर की पॉजिटिव पिन हमने जो पॉजिटिव वायर लगाया है उस पे लगाएंगे और नेगेटिव पिन नेगेटिव पे। देखिए मल्टीमीटर में शो हो रहा है 4.96। इसका मतलब हमारा ये काम कर रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।